हेलो फ्रेंड, आप लोगों का फिर से स्वागत है मेरा चैनल ऑल इन वन पर। आज मैं ब्राउज़र के बारे में बताऊंगा। मैंने प्ले स्टोर से नौ ब्राउज़र को इंस्टॉल किया। उसमें है क्रोम इंटरनेट, सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र, यूसी ब्राउज़र, क्रोम बीटा, क्रोम डेव, क्रोम कैनरी, फायरफॉक्स, ओपेरा मिनी, AUPS ब्राउज़र। इसको मैंने रैंक देकर ऐसे पोजीशन दिया। क्रोम आप लोग सब लोग जानते हैं कि एंड्रॉयड फ़ोन पे ये पहले से ही होता है। फिर सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र सैमसंग फ़ोन पर पहले से ही होता है, चाहे तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यूसी ब्राउज़र सब लोग फास्ट ब्राउजिंग करने के लिए यूसी ब्राउज़र को यूज़ करता है। क्रोम बीटा ये क्रोम की तरह ही है, क्रोम डेव ये भी क्रोम की तरह है, क्रोम कैनरी ये थोड़ा सा अलग है। और फायरफॉक्स ये पीसी कंप्यूटर पे ये फायरफॉक्स पहले से होता है। प्ले स्टोर से ये डाउनलोड कर सकते हैं। ओपेरा मिनी सब लोग इस्तेमाल करते हैं लगभग। AUPS ब्राउज़र ये नया है। जब मैं प्ले स्टोर पे ब्राउज़र सर्च किया तब ये ऐप मैंने देखा, तो देखते इस्तेमाल करके। पहले AUPS ब्राउज़र को इस्तेमाल करके देखता हूँ। AUPS ब्राउज़र पहले देखता हूँ। क्लिक किया, स्टार्ट कर रहा है। फास्ट, लाइट, सिंपल AUPS ब्राउज़र। स्टार्ट। यहाँ पर बहुत सारे है। वीडियो बुकिंग, फोकस, गेम, फेसबुक, यूट्यूब, इंडिया टाइम, मोर। यहाँ पर ऐड दिखा है। PSG, डाउन अंडर, याहू क्रिकेट ऐड है, बहुत सारे ऐड। न्यूज़, बहुत सारे न्यूज़ बांग्ला पर ये किया दिख रहा है। ये वॉइस सर्च देखता हूँ। वॉइस सर्च गूगल से कनेक्ट होकर आते हैं। वॉइस सर्च पे नहीं जाऊँगा। एनेबल स्मार्ट लॉक मैं ये एनेबल नहीं करूँगा। गेम दिख रहा है तो बहुत सा। हेल्प मुझे नहीं चाहिए। दिख रहा है तो बहुत सारे, बहुत फास्ट ब्राउजिंग हो रहा है। पिक्चर, ये सब पिक्चर उतना अच्छा नहीं सेफ दिख रहा है। इसमें से एड ब्लॉक बहुत अच्छी एक चीज़ है। डाटा क्लियर कर दिया। एड ब्लॉक देखता हुआ एड ब्लॉक हुआ कि नहीं अभी तक तो वैसे का वैसे उतना अच्छा नहीं। इसमें है स्पीड मोड, फुल स्क्रीन, नो इमेज, नाइट मोड, हिस्ट्री, बुकमार्क, ऑफलाइन पेज, डाउनलोड्स, प्राइवेसी, साइट, डेस्कटॉप साइट, एड ब्लॉक, क्लियर डेटा, टेल फ्रेंड ऑफ करने का ऑप्शन भी है। ये डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट साइज, फेस जूम, डेस्कटॉप साइज, एड ब्लॉक 0, क्लियर डेटा, नोटिफिकेशन, डाउनलोड नोटिफिकेशन, मोर, टेल फ्रेंड, रेट, बहुत सारे, रेटिंग, अपडेट करंट वर्जन 1.80.1020। उतना अच्छा नहीं। फिर चलता हूँ क्रोम ब्राउज़र। फिर 8 पेज जो ब्राउज़र है उसमें चलता हूँ। अब जो ब्राउज़र है वो है ओपेरा मिनी ऑन करता हूँ। पहले ऐसा होता है, ये किसके लिए होता है? वेलकम टू ओपेरा मिनी। लैंग्वेज चूज़ करना पड़ता है, हिंदी, मराठी, बांग्ला, गुजराती,
इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम, बहुत सारे लैंग्वेज है। मैं इंग्लिश पे ही क्लिक करता हूँ, सर्च और एंटर एड्रेस, केम साइट। ये चल क्यों नहीं है, उतना अच्छा नहीं है, उतना अच्छा नहीं है, मुझे तो अच्छा नहीं लगा। पहले से ही है फेसबुक, गूगल, अमेज़न, क्रिकबस, फ्लिपकार्ट, booking.com, सिंग। सर्च करके दिखता हूँ। यहाँ पर पहले से सर्च कर सकते हैं। वेब सर्च करेंगे, ऐप सर्च करेंगे, इमेज, वीडियो, न्यूज़। मैप नहीं है, सर्च करते हैं गूगल से ही कनेक्ट होकर होता है सब कुछ। डाउनलोड इमेज, यहाँ पर गूगल से आया तो दिखा रहा है इमेज। ये तो सच तो अच्छा ही हो रहा है। होम पे इसमें प्रेस करने पे होम आ जाता है। प्राइवेट, नॉर्मल, प्राइवेट भी यूज़ कर सकते हैं। एड ब्लॉक, इसमें भी एड ब्लॉक है। बुकमार्क, ऑफलाइन डाउनलोड, सेटिंग, सिंगिंग कर सकते हैं। ऐप लेआउट, थीम, रेड, नाइट मोड है। फुल स्क्रीन डिसेबल क्या है? नोटिफिकेशन, लॉक स्क्रीन, न्यूज़, डाउनलोड, एडवांस, रिपोर्ट। ये इसका वर्जन थोड़ा सा ज़्यादा है लग रहा है। अपडेट वर्जन 29.0.2254.120.398। इतना बड़ा अपडेट वर्जन चलता हूँ इतना, ये उतना अच्छा नहीं लगा। फिर चलता हूँ फायरफॉक्स की तरफ। अब फायरफॉक्स है। फायरफॉक्स मैंने रेटिंग दिया है 7 रैंक है इसका। फायरफॉक्स, टर्न ऑन टैब, सेव लिंक, फायरफॉक्स वन ऐप है। नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट, नॉट रेटिंग नाउ, इस्तेमाल ही नहीं किया, रेटिंग कैसे दूंगा? इसमें पहले से फेसबुक, यूट्यूब, अमेज़न, विकिपीडिया, ट्विटर, बुकमार्क, हिस्ट्री, एड्रेस, कंप्यूटर की तरह है। गेम, इसमें सिर्फ ऑल, इमेज, मोर और कुछ नहीं। नेक्स्ट, साइन इन, टूल, डेस्कटॉप साइज, हिस्ट्री, बुक्स। ये उतना अच्छा नहीं लगा मुझे। गेम, ये सिस्टम क्या है? साइज चेंज करता हूँ, डार्क साइज चेंज कर सकता हूँ। तो फिर चलता हूँ दूसरा नहीं, 6th रैंक की तरफ। अब बढ़ी है क्रोम कैनरी की। इसका रैंक 6 है। क्रोम कैनरी दिखता हूँ। बाहर सिंबल अलग था, यहाँ पर अलग है। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, डाटा सेव ऑन, नेक्स्ट, ईमेल आईडी, मोड, ओके, गॉट इट। ये थोड़ा सा अलग दिखा रहा है। सर्च URL, सब इससे अलग है, ये बहुत अलग है। नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है।
सर्च बार यहाँ पर है और लोडिंग यहाँ पर है। सर्च यहाँ पर, लोडिंग यहाँ पर। सर्च किया पर ये क्या आया? गेम तो आया ही नहीं। फिर से सर्च करता हूँ। गेम एंटर, अभी बहुत फास्ट है। सर्च पर कभी यहाँ रहता है, कभी यहाँ। क्रोम कैनरी तो बहुत अच्छे मैप है, कूल की तरह, पर ये कूल से बहुत अलग है। और यहाँ पर था डाउनलोड कर सकते हैं। जरा यहाँ पर क्लिक तो सेम गूगल की तरफ, गूगल क्रोम की तरह है। डाउनलोड ये अच्छा है। फिर चलता हूँ क्रोम डेव की तरफ। क्रोम डेव में आने से पहले मैं ये बताने वाला हूँ, जो भी मेरा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। नीचे सब्सक्राइब बटन है और उस पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए और लाइक कीजिए। और मैं इसमें ये टोटल 9 ब्राउज़र के बारे में बताने पर ये टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लेगा। इसके लिए मैं इसका 2 पार्ट करूँगा, क्रोम डेव तक। फिर ये 4 को अलग करके नया वीडियो बनाऊँगा। तो शायद मुझे लगता है आप लोग देखेंगे सेकेंड पार्ट। क्रोम डेव पे आता हूँ। क्रोम कैनरी की तरह है। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू। यहाँ पर भी डाटा सेव मोड ऑन है। कंटिन्यू। ओके, गॉट इट। ये क्रोम की तरह ही है, सेम क्रोम की तरफ। डाउनलोड हो रहा है, फास्ट ही हो रहा है। मेरा नेट थोड़ा सा स्लो है, लोकेशन जा रहा है। मैं अभी लोकेशन नहीं दूंगा। वीडियो, पीसी गेम, यहाँ पर कोई ऐड नहीं दिख रहा है, कोई भी ऐड नहीं है। यूट्यूब आया, टॉप गेम कर, मेरा ईमेल दिख रहा है। गेम कार, डाउनलोड कार गेम, यही तक। हिंदी में भी आ सकता हूँ। ये हिंदी, इंग्लिश ट्रांसलेट। तो यही तक मेरा फर्स्ट पार्ट वीडियो था। आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। और मेरा सेकंड पार्ट को देखना भूलिए मत।